नमस्कार दोस्तों, अगर आपके घुटने में दर्द रहता है, जकड़न रहती है, आपके घुटने से कट कट की आवाज़ आती है, थोड़ा भी मूवमेंट करने पे दर्द बढ़ जाता है, तो दोस्तों ऐसा होने का कारण हमारे जॉइंट में साइनोवियल फ्लूइड का कम हो जाना होता है। साइनोवियल फ्लूइड हमारी हड्डियों के जॉइंट के लिए एक तेल या ग्रीस की तरह काम करता है, जिसके कारण हमारे जॉइंट आपस में रगड़ते नहीं हैं और दर्द नहीं होता है। अगर आपको ये समस्या रहती है तो आपको डॉक्टर रेगुलर कंपनी की R73 जॉइंट पेन ड्रॉप का यूज जरूर करना चाहिए। इस ड्रॉप की 15-15 बूंदें आधे कप गुनगुने पानी में मिलाकर दिन में 3 बार लेनी होती है। इस ड्रॉप का इस्तेमाल आप लोग कुछ दिन तक कीजिए, आराम लगे तो 2 से 3 महीने तक कंटिन्यू कर सकते हैं।